सब्सक्राइब करें हमारा चैनल vlogonmama पे और बेल आइकन को प्रेस करें फॉर नेवर मिस एनी अपडेट। गाइस गुड मॉर्निंग। और आज तारीख है 2 तारीख है, 2 जून हो गया है और व्लॉग भी नहीं डाल रहा था। आज स्पेशली उठा, मैं बाहर निकला, मैंने मुंह भी नहीं धोया है। देख सकते हैं कितना नींद में, सुबह के 8 बज रहे हैं और लेट हो जाता हूँ आजकल उठते उठते, बिकॉज ऑफ गर्मियाँ इतनी ज़्यादा है कि उठने का मन नहीं करता। पर उठते ही आज व्लॉग बनाने का रीज़न है, मैं देखा बाहर, देखो पूरा गीला है और बारिश कंटिन्यू हो रही है, तो इतना अच्छा लग रहा है। मैं तरस गया था ये दिन देखने के लिए। बॉस कल 1 तारीख दिन इतना गर्म, आप लोगों में जो जानता होगा नौतप्पा करके बोलते हैं, मेरे को डराते हैं कि नौतप्पा लगा हुआ है, हाथ पैर जल जाते हैं। और जल जाते हैं भाई, मेरे को पता है, मैं निकलता हूँ, काम करने पड़ते हैं ना, हालत ख़राब हो जाती है। तो मैंने स्पेशली दिखाया कि बारिश हो रही है भाई, बहुत मज़ा आ रहा है। कुछ ना कुछ करेंगे नहीं करेंगे वो सब बेकार है, पर बारिश दिखानी बहुत ज़रूरी थी। जो फील मैं आज अभी ले रहा हूँ ना इतना दिन बाद, अरे बाप रे, हालत ख़राब कर दी थी। गर्मी ने तड़पा दिया था, एहसास दिला दिया था कि मैं होती हूँ, मेरे को देख लो। तो ये एहसास है, अब बहुत अच्छा लग रहा है। अभी तो मैं फ़िलहाल तो मैं बाइक में जाऊँगा, कहीं ना कहीं घूमूंगा, भीगूंगा, जो होगा होगा, पर घर से निकलूँगा बॉस। अभी जाऊँगा, मुँह धो के तैयार होकर रेडी होकर निकल रहा हूँ, ठीक है। तो देखने मिलते हैं फिर आपसे। तो देख सकते हैं सुबह बारिश हो रही थी इतना अच्छी, और इतना अच्छा मौसम था, पर गर्मी हो गई है। पर फिर भी आज सैटरडे है तो जाने का प्लान है, तो ना फ़िशिंग का प्लान किया हूँ। फ़िशिंग करेंगे आज, मछली पकड़ेंगे। डैम जा रहे हैं पनिया, जो अराउंड यहाँ से होगा 40-45 किलोमीटर होगा, और वहाँ से फिर फ़िशिंग करेंगे। फिर अगर जल्दी हो गई तो आगे दर्रे से कंटिन्यू करेंगे, नहीं तो वहाँ से फिर कैंसिल है। देखो फिर भाई लोग वीडियो में आने का शौक था, बगल में खड़े थे, जैसे ही चालू है इधर आ गए। चलो चलते हैं फिर आगे। मछली पकड़ रहे हैं अब हम लोग और डैम में बैठ गए। भयंकर गर्मी है, इसलिए स्कार्फ ओढ़ के बैठा हूँ मैं। पसीने से हालत ख़राब है। सुबह मौसम अब देखे थे, बारिश हो रही थी और इतना ख़राब मौसम है, तो जाल डाल दिया हूँ मैं और देखते हैं मछली पकड़ाएगी कि नहीं। उम्मीद तो है। हम लोग 3-4 लोग बैठे हैं फ़िशिंग करने। आज फ़िशिंग करने का प्लान था, तो चलो देखते हैं मछली पकड़ाती है कि नहीं। चल रही है इतना गर्मी में और नहीं पकड़ा भाई मछली। तो हम लोग है ना, यहाँ पे एक वाटरफॉल है, हजरा वाटरफॉल। अच्छी जगह है, बहुत अच्छी जगह है देखने में, और बारिश में तो और सुंदर हो जाती है। अभी बारिश हुई नहीं है तो वहीं जा रहे हैं। मे बी लेट्स सी, वहाँ कुछ हो जाए, कुछ अच्छा एडवेंचर हो जाए। वहाँ भी मैं लेके तो जाऊँगा ही, ट्राई ज़रूर करूँगा आज मछली पकड़ने का ना, निकला हूँ तो लेट्स सी पकड़ पाते हैं कि नहीं। तो अभी हाजरा वाटरफॉल चलते हैं, यहाँ से चलते हैं। यहाँ का व्यू अब मैंने आपको दिखाया, बहुत ही सुंदर था, आगे आपको दिखाते हैं। सो गाइस यही है हाजरा फॉल जिसके लिए हम लोग आए हैं। यहाँ पे वाटरफॉल है वैसे तो, पर पूरा बंद पड़ा हुआ है। ये जो सामने है ना, ये मेन वाटरफॉल है,
यहीं से पानी गिरता है, बट अभी पूरा बंद पड़ा हुआ है। और यहीं से ट्रेन भी जाती है ऊपर से, कहीं से आवाज़ आ रही है हम लोग को, और ट्रेन अभी जा नहीं रही है। और बहुत ही प्यारा झरना है, अभी पानी भरा हुआ है हल्का फुल्का। यहाँ पे फ़िशिंग करने की सोचा मैं कि अभी फ़िशिंग करने के लिए बहुत ही अच्छी जगह होगी, शायद कुछ हो जाए जुगाड़। शांत पानी है, वहाँ तो इतनी हवा चल रही थी कि पकड़ते बन नहीं रहा था मछली। तो यहाँ आए, यहाँ देखते हैं कि कुछ हो पाए तो। वो वहाँ पे एक काका है ना, मछली मार रहा है, उससे आइडिया लेके आता हूँ क्या चारा खिला रहा है वो। मेरे से क्यों नहीं पकड़ा रही है साला। वैसे मेरा नया फर्स्ट टाइम नहीं बोल सकते, सेकंड टाइम था, पर फर्स्ट टाइम का एक्सपीरियंस कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं था। मैंने बहुत ही छोटी एक मछली पकड़ी थी। तो अभी चलते हैं। आज मैं आया हूँ, बहुत ही मूड से आया था फिशिंग करने के। सैटरडे भी था और बारिश हो रही थी दिन में, तो प्लान बन गया था। उसके बाद गर्मी आ गई। तो चलिए देखते हैं। काका ने अपना एकदम स्पेशल वाला बना के रखा हुआ है। चार अकेले काका ना 4-5 वो डाल के रखे हुए हैं डंडिया, और अकेले पकड़ रहे हैं मछलियाँ। हम लोग 4 लोग मिलके एक नहीं पकड़ पा रहे हैं। काका अकेले 5 डाले हुए हैं, 1 2 6 डाले हुए हैं, 6 देख सकते हैं आप। यहाँ पे लकड़ियाँ अकेले डाले हुए हैं। काका कब से पकड़ रहे थे मछली? अभी आए हो? अभी तक भी नहीं पकड़ाई क्या? अभी तक एक भी। और क्या चारा डाल रहे? अच्छा ये लाए हो क्या? भैया नहीं चारा भाई। हाँ काका है ना, ऐसा कीड़ा लेके आया। रुको आपको कीड़ा दिखाता हूँ, एक सेकंड ना। ये अर्थवॉर्म्स है, छोटे छोटे अर्थवॉर्म्स रखे हुए हैं काका ने मछली पकड़ने के लिए। मैं भी इन्हीं से ना अर्थवॉर्म अपने जाल में फंसवा के ना एक ठोक ट्राई करता हूँ उधर। गर्मी बहुत ज़्यादा है तो पहले ना नहा लेता हूँ। मछली तो पकड़ा नहीं रही है, मछली फ्लॉप हो गया प्लान। जो भी है अब नहा लेते हैं, नहा के से मिलते हैं, थोड़ा फ्रेश लगेगा। बहुत पसीना आ गया, शाम होने वाली है, 4:30 हो गया अप्रॉक्सीमेट। तो अब नहा धो के 5 बजे तक रेडी हो जाएंगे। थोड़ा शांत भी हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा माहौल, तो अच्छा भी लगेगा। तो यहाँ नहा लेते हैं पहले। तो नहा के आपको मिलता हूँ अंदर। पहले नहा लेता हूँ, अंदर ही मिलता हूँ आपको। तो नहा धो के रेडी वापस। कपड़े वही पहन लिए मैंने, क्योंकि कपड़े में लाया नहीं था। नहाया तो गर्मी की वजह से। मैं तो सोचा था मौसम ही अलग होने वाला है, पर कुछ अलग ही निकल गया। मछली पकड़ने का प्लान था कि बारिश होएगी तो मछली पकड़ाएगी, तो मछली भी नहीं पकड़ाई। गर्मी इतनी, हवा। बाद में यहाँ आए, यहाँ और नहीं पकड़ा। क्या लोग नहा रहे थे, तो जो भी हम मछली बन के फिर हम ही लोग नहा लिए। जो भी, अब नहा धो के बिल्कुल रेडी होके अब यहाँ से निकलते हैं। साइनिंग ऑफ करते हैं, थोड़ा आगे बढ़ते हैं। कुछ हुआ तो दिखाते हैं, नहीं हुआ तो आगे थोड़ा देर बाद साइनिंग ऑफ करते हैं आपसे। ठीक है, तब तक के लिए बाय। दिस इज़ द प्लेस। मैं आपको दिखाना भूल गया था। आया स्पेशली ना, ये वो जो हाजरा फॉल है ना, उसका मेन पॉइंट है। अपने अपने नाम रखे हुए लोगों ने, इसका कोई ऑफिशियल नेम नहीं है। कोई सुसाइड पॉइंट बोलता है, तो कोई कुछ बोलता है, कोई कुछ बोलता है। और वैसे भी जो है ना, अच्छी जगह होती है ना, लोग उसको सुसाइड पॉइंट ही बोलते हैं, जहाँ से ऊंचाई ज़्यादा हो, मरना आसान पड़े। देखो मेरे पीछे क्या दिख रहा है, व्यू इतना बेहतरीन है। वो कहाँ गई, आपको दिखा नहीं पाया। वहाँ से ना ट्रेन निकली अभी वो पहाड़ों के बीच से। वहाँ से ट्रेन चलती हुई गई नीचे। यहाँ पे पानी पड़ा हुआ है, वो एकदम नीचे में। और जो हाजरा फॉल जहाँ हम लोग नहा रहे थे ना, वो कहीं उसके पीछे में है वहाँ पे। तो बहुत ही औसम जगह, ब्यूटीफुल दिखाया। मैं आपको दिखाता हूँ, थोड़ा सीन दिखाता हूँ। चलो देख सकते हैं कितनी बेहतरीन खाई है। मतलब कूदो तो बच्चों नहीं वाला काम है, इतना प्यारा दिख रहा है।
जाना नहीं है पर यहाँ से बैठना है। बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत प्यारी हवा चल रही है। शाम हो चुकी है अब, सुबह का मौसम वापस शाम को लग रहा है बस बिना बारिश के एकदम वही ठंडक शाम के वापस। दिन भर हालत ख़राब हो गई थी, पूरा प्लान की ऐसी तैसी हो गई थी, तो आपको दिखाया। ये है पीछे जगह वो। सो अब जाने का समय हो गया है और जाते हैं बहुत। यहाँ से बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस था, मज़ा आया। पर जो भी है ना, फिशिंग करने के लिए आए थे तो फिशिंग तो हुई नहीं। मौसम सुबह देख के बहक गए थे बता रहा हूँ आपको, कोई बारिश नहीं लगी है, कोई मानसून नहीं आया है। बहुत गर्मी थी, सुबह देख के ऐसा लग रहा था कि बारिश आ गई, इस बार मानसून जल्दी आ गया। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, तो फिशिंग का प्लान पूरा फ्लॉप हो गया। हाँ, दिन अच्छा गया, सैटरडे था, सैटरडे एंजॉय किए फ्रेंड्स के साथ, बहुत ही अच्छा लगा। घूमे फिरे हाजरा फॉल, बहुत दिनों बाद आए इस जगह पे। मैं आया हूँ, बहुत पहले भी आया हूँ, पर अभी बहुत दिनों बाद आ रहा हूँ। तो उसके बाद जब अब आया हूँ तो बहुत अच्छा लगा फ्रेंड्स के साथ। नहाए धोए ना, तो उसमें ज़्यादा मज़ा आया। मछली पकड़ने में नहीं, मछली बनने में ज़्यादा मज़ा आया। मछली बन के जो एंजॉय किया ना, वो ऑसम था। तो अब चलते हैं बिल्कुल, और आपको बहुत ही जल्दी अगले वीडियो में मिलता हूँ। और तब तक के लिए नहीं, मैं बोलूँगा ही नहीं। अब आपको करना है ना, पसंद आएगा तो करना, नहीं आएगा तो देख के छोड़ देना। बोलूँगा नहीं कि सब्सक्राइब करे, लाइक करे, कमेंट करे, बोल के कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। मर्जी है तो करिए, नहीं है तो देख के छोड़ दीजिए। देखिए मुझे, ठीक है। तब तक के लिए आपको देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अलविदा दोस्तों, बाय बाय।